अब हम आपको बताएंगे 5 नंबर से बट कैसे बनती है। सिंपल है, किसी को बट नहीं बनाना आती तो सिंपल हम ऐसे रखते हैं। हमने लिखा 5, फिर इसको यहाँ से ज्वाइन कर देंगे, सही है। फिर इसको इधर से ज्वाइन कर देंगे, ओके। अब इसकी थोड़ी टेल बना देंगे हम, फिर टेल, सही है। कि लेग बना ली, सही है। इसका फेस बनाएंगे हम, ये बन गया हमारा फेस की बर्ड कंप्लीट। इसकी बना देंगे आइस। एक और बनाकर दिखाता हूँ मैं आपको। ये 5, फिर यहाँ करा इसे, फिर यहाँ कर दिया, सही है। फिर इसका बनाएंगे फेस, सही है। फिर बना दी हमने आईज की, फिर हमने इसकी बना दी टेल। ये हमारी बर्ड बन गई है। अब हम इसे कुछ भी कह दें, अगर हम इसे हम फ्रेम में चाहे तो कर सकते हैं एक तरह से, जैसे सही है। फिर हम ट्रीज बना देंगे अपोजिट साइड। ओके, अब हम इस साइड भी बना देंगे। देख रहे हैं आप, ये बन गया हमारा ट्री। अब हम बर्ड को कुछ भी क्लाउड व्लाउड बना सकते हैं हम। अब हम इसका बर्ड्स, अब हम बनाएंगे, हम बर्ड्स टाइप बना सकते हैं इसे ऊपर, ओके। बन गया हमारा, सही है। आप देख रहे हैं पूरा फ्रेम टाइप रेडी हो गया हमारा। अब हम इसके नीचे बॉर्डर बना देंगे। ये हमारे पूरा बन गया फ्रेम, सही है। 5, अब हम सीख गए होंगे 5 नंबर से बट कैसे बनती है, सही है। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।